गैरों की बाहों में सोकर आया जब भी मैं रातों में। एक लड़की थी जो ढूंढती थी अपना नाम मेरे हाथों में। पागल थी, उसे लगता था मुझे मोहब्बत है उससे। गलती उसकी नहीं, ऐसा उलझाया था उसे बातों में। जवानी के दिन थे, अजब सा सुरूर था रातों में। मेरी बर्बादी छुपी है यारों मेरे इन्हीं हाथों में। मैं अप्सराएं छूता रहा जन्नत का रास्ता समझकर, और जन्नत खुद ढूंढती रही अपना नाम मेरे हाथों में।